नमस्कार दोस्तों, लेके आ गया हूँ मैं आपके लिए एक नया वीडियो। और इस वीडियो में बताने वाला हूँ, अगर आप 30,000 या 40,000 का पीसी बिल्ड कर रहे हैं और आपको प्रोसेसर सेलेक्ट करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो पहले मैं बता दूँ, बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए 30,000 या 40,000 के बजट पीसी बिल्ड के लिए बजट प्रोसेसर होता है। इंटेल की i5 सीरीज़ के में जो प्रोसेसर आते हैं उन्हें 30,000 या 40,000 की पीसी बिल्ड के लिए सही समझा जाता है, और वो बजट प्रोसेसर होते हैं। अगर आप 30,000 या 40,000 की पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो इंटेल की i5 सीरीज़ में जो प्रोसेसर आते हैं वो आपके लिए बहुत बढ़िया हैं। तो इसीलिए इस वीडियो में मैं सिर्फ इंटेल के i5 सीरीज़ में जो टॉप 3 बजट प्रोसेसर हैं उनके बारे में मैं बात करने वाला हूं। अगर आपका बजट है पीसी बिल्ड के लिए 20,000 तो ये i5 सीरीज़ आपके लिए नहीं बनी है। i3 आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके लिए भी मैं आगे एक वीडियो बना दूंगा। पर उससे पहले आइए i5 सीरीज़ के कुछ टॉप 3 प्रोसेसर के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो तीसरे नंबर पे है वो है इंटेल का कोर i5 4464 जनरेशन का। इसमें जो सॉकेट है वो है LGA 1150 और जो प्राइस है वो है 13,230। तो अगर आप पहले मैं आपको बता दूं, आप अब भी अगर आपको लग रहा है कि ये बहुत महंगा प्रोसेसर है, तो भाई यार, अगर आपको बढ़िया परफॉर्मेंस चाहिए तो आपको थोड़ा खर्च तो करना पड़ेगा। और मेरे हिसाब से, मेरे ओपिनियन में i5 सीरीज़ बहुत बढ़िया होती है गेमिंग के लिए। आप किसी भी पर्पज़ के लिए अगर आप पीसी बना रहे हैं तो i5 सीरीज़ बहुत बढ़िया है। अगर आपका बजट 40,000 से ऊपर है तो आप लोग i7 का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए मैं आगे वीडियो बनाऊंगा। उससे पहले आइए, जो दूसरे नंबर पे आ रहा है टॉप 2, वो है इंटेल का i5 4444 जनरेशन का, जिसकी प्राइस है 15,000। तो अगर आपको अब लग रहा है कि हाँ चलो अब ये महंगा हो रहा है, ये कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, मतलब 15,000 मैं प्रोसेसर पे दूंगा, तो पहले मेरी बात पे आप मेरी बात मानिए। अगर आप पीसी बिल्ड करते हैं, अगर आप में से किसी ने भी पीसी बिल्ड किया होगा तो उसे पता होगा कि कंप्यूटर में जो बहुत महंगे पार्ट्स लगते हैं वो होता है प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड। तो अगर आप बढ़िया परफॉर्मेंस वाली पीसी चाहते हैं तो यार 15,000 आप मान के चलिए कि आपको खर्च करना पड़ सकता है प्रोसेसर पे ही। वैसे तो ऐसा नहीं होता, आप 13,000 में भी कुछ लोगों का काम हो जाता है, जो लोग मतलब उतना ज़्यादा नहीं चाहते हैं। पर 15,000 आप मान के चलिए कि आपको प्रोसेसर पे देना पड़ सकता है। अब हमारे सामने आ गया है टॉप 1, मतलब पहले नंबर पे टॉप 1 पे जो प्रोसेसर है वो है इंटेल का कोर इंटेल का कोर नहीं, सॉरी, इंटेल i5 7400 सेवन्थ जनरेशन का, जिसकी सॉकेट है LGA 1150, जिसकी प्राइस है 14,299। जी हाँ, ये सेकंड वाले से सस्ता है पर थर्ड वाले से महंगा है। अब आपके सामने मैंने तीनों बजट प्रोसेसर रख दिए हैं। वैसे उस उनके अलावा भी मेरे पास कई प्रोसेसर है i5 के लिए, वो मैं आपको बता देता हूँ। सो जो चौथे नंबर पे अगर आप मुझसे कहेंगे कि चौथे नंबर पे रखने के लिए, तो वो होगा इंटेल का i5 4670, जिसकी प्राइस है 16,500। मतलब चौथे नंबर पे नहीं कि बुरा है, ऐसा नहीं, ये इन सब से अच्छा है। और उसके बाद एक और इंटेल का है, इंटेल i5 4690 जिसकी प्राइस है 17,000। तो यार 30,000 या 40,000 की पीसी बिल्ड में 17,000 प्रोसेसर पे खर्च करना, तो फिर आप पीसी बिल्ड नहीं कर पाएंगे। तो मैंने जो टॉप 3 बताए हैं मैं उन्हें दोबारा रिपीट कर देता हूँ। जो तीसरे नंबर पे था वो है कोर i5 4460 फोर्थ जनरेशन का। जो दूसरे नंबर पे था वो है इंटेल का i5 4440 फोर्थ जनरेशन का। और जो पहले नंबर पे था वो है इंटेल का i5 7400 सेवन्थ जनरेशन का। तो ये तीन थे इंटेल के बजट प्रोसेसर्स। तो ये दोस्तों वीडियो यहाँ तक था, और ये मेरा पहला वीडियो था कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के ऊपर। मुझे यही उम्मीद है शायद आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, और नहीं पसंद आया है तो उसका रीज़न ज़रूर कमेंट में ज़रूर लिखिएगा किस वजह से नहीं पसंद आया। मुझे लगता है मैंने वीडियो के बीच में थोड़ी बहुत मिस्टेक भी कर दी है, तो उसके लिए माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि मैं लगभग 6 या 7 बार रीटेक ले चुका हूँ, 6 या 7 बार रिकॉर्ड कर चुका अपनी आवाज़, और कुछ ना कुछ बहुत बड़ी गलती कर देता हूँ। तो अब देख सकते हैं, अब फाइनली जाके मैंने
ख़त्म किया है अभी, मगर मुझसे कोई गलती हुई है तो प्लीज़ माफ़ कर देना, और बिना लाइक किए बिना मत जाना अगर पसंद आए तो। अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मोर टेक्नोलॉजी वीडियोज़ के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें यार, प्लीज़ यार। जब आप वीडियो को लाइक करने के बाद प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब बटन होता है तो प्लीज़ यार दबा दो यार, प्लीज़।